हाय। तो आज ये हम लोग नए घर पे हैं, आप देख सकते हैं। तो आज हम लोग फिर से जा रहे हैं ट्रेकिंग करने के लिए। हाय, आप देख सकते हैं हम ये घर देखिए। तो आज हम लोग निकलने वाले हैं। ये है, आप कौन हो मेरी? एल्डर सिस्टर। तो वो एल्डर सिस्टर है, अभी कुछ हम लोग हैं तो इस तरह से है। तो मम्मी मेरी, ये है हम 3 जन। आप कौन हो मेरी? आई एम एल्डर सिस्टर। और शी इज मदर। ये है और मदर। तो हमारी की मम्मी है। हम लोग इधर इस तरह से अभी जा रहे हैं, घूमेंगे। बाय, तो सी यू देखते अगेन। रहिए। तो हम लोग यहाँ पे इस तरह से आते हैं, इस तरह से जाते हैं। ये रही मेरी बिल्डिंग जो हम लोग यहाँ पे छत के ऊपर पे है। नज़ारा कुछ इस तरह है, बहुत ही सुंदर। और ये यहाँ पे बहुत ही अच्छे से ड्रेसिंग में आए हैं। तो आप लोग इसको कमेंट कर सकते हैं, इसको कमेंट इसने आज कैसे पहनी है। मेरी मम्मी कैसी लग रही है आप कमेंट करें। पता ना तारी सुन लो। दे सेफ्टी। नजर तंगा। आप कुछ कहना चाहते हैं? यही कुछ नहीं, क्यों? कुछ नहीं बोल रहे। आप बहुत वी आर लेट ऑलरेडी। ला दीदी बस्नु।